हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है आकरा बाइक मैकेनिक। तो दोस्तों आज हम अपाचे RTR 160 में चेन स्प्रॉकेट चेंज करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।